अच्छा जी बकरी ना ज्यादा खीर देंदी ना कम अज कम रुंदी हो चौगी हो क्रॉस करण कराना चाहिए तो ये दसो ना वाला दुंदेला क्रॉस करो हैं दुंदेला रुंदी बकरी होवे चौकी क्रॉस करो बकरा बकरा तो यार जवान है आजकल जरे नहीं वैसे भी छोटा बकरा खीरा और डूंदा चौगा ज्यादा फायदा तुम दसा ना फायदे के लिए छिगा बकरे जे छिगा बकरा कम डूंदी के उत्ते बकरी उन्हें क्रॉस कर विच बकरा छिगा होवे जरा तो ब्रीडिंग की तरह को खीरा तो डूंदा बकरा ना होवे खीरे तो डूंदे का रात घाट जरा से जरा छिगा बकरा ना उनका क्रॉस करने वास्ते जबरदस्त है क्योंकि वो बकरा बीमार है बकरा ने भरे थी तो कामयाब है एक खीरा डूंदा एक बकरी भरे थी कामयाब कहीं नहीं चौथे भर रहा पोती सही है। अच्छा जरा लाइक किया करो यार तो कमी ना करो। आज मेरी वीडियो है अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सारे भाई दोस्त खैरियत से होंगे। सारे जाने को सदर बिरादा सलाम वाले आज 8 महीने बाद वलात वाले को नायाब हीरे दिखेना ब्याह बीतल ओरिजिनल हीरे नायाब इन्हें भी तो आपको जल्ले मैं प्राइस देता ना एंड तो भी हाँ ठरती तो सजने का भी हाँ ठरती आज तो भाई ये चीज़ा क्यों फ्री इतना लेना पाए। बाकी है मेरे को सेट है 12 दाने का 10 फीमेल 11 फीमेल तो एक मेल इवें तोते ना के माशाल्लाह देख रहे जिवें तोता सुभान अल्लाह पाल जो एक लाइक शेयर कर तो घंटी वाले बटन को दबा ठीक है ना। बाकी मेरे को जानवर ओ होंदे तुम्हारा हाँ ठरती जल्दी तो मेरे जानवर विजिट कराना हो ना तो 4 जानवर गिन तो थोड़ा दे लगते तो 20 गिनती वजू मेरे को अक्सर दोस्त हैं जेरे अंदर ना 15 जानवर गिनन जेले गिनते भी मुक यारे बाड़े जानवर बाड़े वो 5 किलो उतरे पे बाद यार ये क्या थे असा गिनना है तो 10 जानवर तो 5 किलो मगर यार छोड़ दो वो ना दिल नहीं आता इन प्यारा चीज़ा बाकी लाइक शेयर की करें इंशाल्लाह यार तो लाइक की कमी करें पवे ढेर सारी जेरी दीवार तो आज मैं आखिरी वीडियो यही वजह तो लेना चाह आज मुकाबला है लाइक शेयर का जे मिलियन मेरी वीडियो ना गई ना पीछे आखा सदा दे यार कहीं नहीं सदा हम बूढ़ा थी गए दाढ़ी वाली चिट्टी थी गए बूढ़ा थी गए जे भिरा समझो तो लाइक शेयर तो मिलियन वीडियो टपाओ जे भिरा ना समझो तो पीछे ना टपाओ कमेंट भी आख ना तो वीडियो चाहिए जे कमेंट अपनी राय दा इजहार करना सदर भाई मत मेरे को गलती थी नहीं ना मैं कमेंट पढ़ के ना तो आपको दसा देता यार ठीक है क्योंकि कमेंट राय दा इजहार देंगे हो तो जेरी काल है ना तो आपको पहली गाल तो आज तक तो मैं प्राइस से देना काल से देना मैं प्राइस हूँ तो आपको विच प्राइस रखे तक वीडियो और वो प्राइस देता ना तो हाँ ठरती पूरा पाकिस्तान है प्राइस ना होवे जिवें क्या नहीं इमरान को विचो मैच खेदा ना इधर सऊदी दुबई दे वजह फरीदी के बूम बूम आ गए जिले बल्ले दे कड़ा जिले मेरी प्राइस सुनदा तेरे पाकिस्तान सदर जिंदाबाद करे तो सही है वो चीज़ है नहीं अपना फार्म ते ना भी सदर साहब गोट फार्म इंशाल्लाह मेरे को एक नहीं फार्म मेरे 15 फार्म मिली क्योंकि बिस्मिल्लाह गोट फार्म में मेरे एक टाइम का भिरा है एक गाले पार्टनरशिप है बाकी जेरी चीज़ जिमें मैं को मिलती ना मेरे को तो आपको मिलती वो चीज़ तो आपको मिलती बाकी तुम आओ मेरा रेट चेक करो तुम 1000 फार्म भी फिरो मेरा रेट तो कोई देती ना अल्लाह खड़ा जान दे मैं फ्री देता पैसे ना गिनता जी वीडियो लेकर बाकी असल चीज़ दे पैसे होंगे तो रेट मेरा सस्ता होंगे पूरे हाल पाकिस्तान दे तो कोई ना रेट देती प्यारा जन लाइक कर एक नारा भी मार तक मैं ताई प्राइस कर देना क्या इन्हें दी फाइनल प्राइस है फाइनल 21,000 का पुत्रा एन बीतल ए लख में बिकना लेन माशाल्लाह इन्हें दा 1.5 महीने का बच्चा तू बेच आसन 35,000 पर उगाना दे आज मैं तो आपको माशाल्लाह वजह पठाइयन बकरा ये देखो मैं ई प्राइस है जो क्यों मैं के सजनी वे मेरी वीडियो को मिलियन ने पूछाओ जे मेरी वीडियो मिलियन ना हे ये को मतलब कूड़ बारी बेटे नंबर स्क्रीन ते लिखे हो सदर भी अपना तो नंबर रखे थी तुसा ओके करो बयाना भेज दो ए रिस्क तोड़ा होती जर्ची दे दे पनिया मिलसे जा अदर बदलो से या दे सा जला गोरत ना दे तादाद कितने जानवर हैं तादाद 12 जानवर हैं 12 बकरे कितने एक बकरा 11 फीमेल उम्र ए दिन वजन क्या होगा इन्हें दी घाट तो घाट इन्हें उम्र होती 7 महीने बाद तो बाद इन्हें उम्र है 9 तो 10 महीने 10 महीने 7 महीने तक है तो 10 महीने तक इनका वजन क्या हो यार वजन को मैं काटू वाला जानवर तो नहीं देना। अच्छा वैसे एक दोस्त पूछ वजन इनका तकरीबन थी वैसी ना
35 किलो 35 किलो ਦਾ weight ਹੈ ਵਜ਼ਨ वैसे ये चीज़ वजन के हिसाब से भाईजान नहीं हो जाए, ਇਹ ਤਾਂ ਨਸਲ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ नस्ल के हिसाब से खूबसूरती होती है। खूबसूरती के हिसाब से हम्म ये देखो ना कुर्बान लोग ये क्यों कर रहे हैं कान भाई लोग इन नस्ल को ज़िबा ना करा दे कुर्बानी से, सही है। ये वो चीज़ हैं तो इन एक कान कटवा देने। बाकी दूध दे लोटे इन हैं दे दूध दे मेले लगते हैं 8-8 9-9 किलो दूध दे बकरियां समझ आई। नेट दे उत्ते वहां के तू देख तो ना नेट ते अल्लाह दे बंदे डूडू बंदे थान ते बैठा ना अच्छा बकरे दे माशाल्लाह। ये चीज है ना जितना खाओ ना जितना इन जैसे पेट में उतना ही आगे दूध रहे बकरे ने खर्चा कोई नहीं, फरी पल दे खर्चा अपना आप खुद कटे हैं। माया के ए 2 किलो खीर दे इंदा खीर महंगा बिकदे बकरे सच्चे ने क्या खुराक क्या हो जाकर 2 किलो खीर भी देवे ता भैया खाल चौकर वंडा वगैरह हल्का फुल्का ज्यादा कहें ज्यादा खुराक देने दे खीर ज्यादा थी तो जमीन तक थाने लग दन। अच्छा अच्छा वो पीछे जख्म थी लेना। अच्छा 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 ये पीछे ज्यादा खुराक था उकुड़े ने जरे था मेला लाऊं तो बकरी पलंग ते खड़े ने माशाल्लाह पलंग ते कर दी तले ना दे क्योंकि पलंग तो यूं ने थाने को नुकसान ना होती उदे को होने ओ तुरन तो आजो तो नहीं नस्लां तने केरे से भी बीतरन और भी नस्लां सारे ना के जिक्र किया करो ना तुसें भी जेरे में आया बैठा उन्हें दा किना वाला बे आख दिखलेदा नहीं तू दिखला ना यार तू देख लो बीतल हैं अबला हैं राजनपुरी हैं मक्खी चीनी है कामोरी है गुलाबी है और टैडी बकरी है वाला उनके बाद फौजी कलर शेरा कलर मेरे को हर डिजाइन दे जानवर हैं। हां समझ आई सही है। कहीं दुकान ते वन हर कलर दा कपड़ा लाता होती मेरे को हर डिजाइन दा जानवर होती सही है समझ आई। आम ही ना होती काटू वाले छुरी वाले ना होते कम से कम प्राइस क्या है तेरे ने कम से कम मेरे को प्राइस 15,000 तक है उनका क्या उनकी उम्र हो सी उम्र 6 महीने होती 6 महीने तक उम्र हो सी। अच्छा नए फार्मिंग के लिए कौन सी ज़्यादा बेहतर है यार नया फार्म के लिए अच्छी गाल दे जरा नए फार्मर है ना हूँ जिमें गर्मी वो पठ रख सकते बकरी भी रख सकते मतलब आपने खुद ब्रीडिंग करवाया खुद फायदा उठावे सुन ना बकरे तेरे आजकल गिनते असा गिनते मैं आज बकरे तो तू मोल गिनते और मोल वाले पैसे तक बच क्यों जले तेरी आज 6 महीने बकरी पले से आज जले थे कुर्बानी तक बच्चा दे देती अगली कुर्बानी से तेरी अपनी भरी थी सही बिल्कुल क्योंकि वो जितना भी पैसा तेरे को बटी थी ना तेरी अपनी जेब में चौथी सही है तक वो ये पता कहना होती मैं 40 का बकरा की मैं 5,000 काट के नफा की होती हाँ और जितना होता ना तेरे अपने बकरे पैसे तेरे अपने खींचे जाते तक बाद पता लगती मेरी करोड़ की आमदनी लाख की आमदनी डा दिए तक उठा पता लगती नहीं तो तू कुर्बानी का व्यापार करे नहीं तक बचते कुर्बानी से बचती लाख बचती 2 बचती 3 बचती बाकी तो तू अपने भावे 10 लाख दे नस्ल की 20 लाख दी की तेरी अपनी लगती ना वो जेब दे विचों ना ये जरी ये तो बकरे ने विचों करते तू सही अपनी नस्ल दे विच इना खुराक दा खर्चा कह नहीं है बकरी तू 100 बकरी रख 50 तो 60 रुपया डिमांड कर एक बकरी हां ये जरी चंगी खुराक दे सारे के ने जितना खुराक जैसे जितना खुराक दूं सारे ने इतना खर्चा नहीं लगता सामने तकड़ी खुराक दे 50-60 रुपया लगदे खान साहब अच्छा तकड़ी खुराक दे किलो मैं खाल दा पूछावा 60 रुपया दा है 4 जानवर राज के खनन बिल्कुल सही गाल है 4 जानवर 60 रुपए नाल 15 रुपए में खाल दे खनन अच्छा इन्हें को घास हटो तो एक धड़ी घास गिनो कितने 20 रुपए दिए 2 बकरे को धड़ी घास ही काफी है। अच्छा इन्हें को शहर है जो देहात है हर जगह पाल सकते जब मुश्किल की परेशानी भी थी नहीं जानी थी ज्यादा फायदा है ज्यादा हां अगर शहर रखा में तो बाल शायद रखने में थोड़ा मुश्किल तो थी क्योंकि चौबारे तो कोई लोग रखे कोई तरह शायद मुश्किलात है तेरी हाथ से मोल दी होती हां ठीक है ना वो 50-60 रुपया बकरी का खर्चा होती जेरी देहात दी तरी गुजराने तेरे तो कोई खर्चा नहीं ना शाम दा काट छोड़ बाहर हो एक बंदा नाल ला दे पज्जे नाल काट छोड़ तो शाम दा 4 बजे तक अगर शहर जगह सब्जी चारा नहीं मिलता शहर क्या सोचना चाहिए कौन सी खुराक वो भी पैन जरे शहर दे मुफ्त मिलदा बन सब्जी मंडी जो में ना उठा गोभी दे पात्र वगैरह गाजर वगैरह वो आन के साथ जानवर जितना वो खुराक नाल पल दे कहीं ना इन जगह ने अलावा के तूड़ी भोसे माल शहर पल से नहीं पलदा उसी नाल पल हाथ तो ओड़े लगने तो खुराक सही दसो ना तूड़ी बदले क्या अच्छा तूड़ी गिल्ली करनी पड़ती है तूड़ी गिल्ली करके उना पानी पीला निकलती है जहर होनी है वो पानी सारा निकल वने जले पानी निकल वने वाला कुरली दे विच पा के ना उदे उते चौकर मार के फिर चूरी बनानी पड़ती है हां चूरी के नुमा उसको जिमें चूरी बनाओ ना
चूरी की नुमा बना के उसको खुरली में सीधा करके उसमें थोड़ी सी मकसद है 10 बकरियां हैं तो 1 किलो गंदम उसके ऊपर मारे, क्योंकि बकरी के सही हिसाब में रहेंगी है। हम असल वो ही खुराक देंगे। अच्छा ये जैसा यार तू ये 10 से गल ठीक है, लेकिन अगर जो कोई लोग मुख्तलिफ लेना चाहें 2 या 4 या 5 उन्हें प्राइस हिक्का हो या मुख्तलिफ हो यार गाल है 2 4 5 वाले को थोड़ा सा फर्क पाए हुए यार, फर्क पाए हुए थे, थोड़ा बहुत फर्क पाए हुए, ज्यादा ना करे थी सदर बाग, हाँ थोड़ा बहुत करे थी। अच्छा नंबर तो ले सुना मैं अपना नंबर दे अपना 0332 है 55 560 है, ये सदर दा जाती नंबर है। मोबाइल की से जरे कर गई हो व्यक्ति काल मरे तो बिना नहीं तो दवा के चेक करो मत्ता को बिना चलाई वदे बाल के शनासी काट मेरे के नीचे मेरे अपने सेम जाती ठीक है। मेरा माल हाथ होन अपना फार्म ने अपने जानवर हर छे होती है तो आपको मकसद बिना दे रेट को मैदा ऐलान है 2000 रुपया घाट देता सही ये नागे लेके कमी ना करें, घंटी दबावी, शेयर भी करें, फॉलो भी करें, हर काम करें, ठीक है ना। ओके इंशाल्लाह सब्सक्राइब तो पहले करे थी, मैं देख के ना करे थी, सदर का चेहरा देख के करे थी, अल्लाह करे थी सब्सक्राइब। बाकी इंशाल्लाह दोबारा अगली वीडियो मिलेंगे। अल्लाह हाफिज, खुदा हाफिज।